हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि दोस्तों यहाँ पे अगर आपके पास रेडमी का फ़ोन है और आपके फ़ोन में यहाँ पे आवाज़ जो है बहुत धीरे धीरे आ रहा है, तो इस प्रॉब्लम को आप लोग यहाँ पे कैसे ठीक कर सकते हैं वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो गाइस यहाँ पे अगर आपके फ़ोन में जो आवाज़ है, जो साउंड है, उसमें प्रॉब्लम आती है, यहाँ पे बहुत धीरे धीरे आता है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको यहाँ पे क्या करना होगा दोस्तों, यहाँ पे आपको सबसे पहले अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको जाना है इस तरीके से। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आता है साउंड एंड वाइब्रेशन करके, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। आप लोग यहाँ पे क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना जो साउंड है, जो भी आपका मीडिया प्लेयर है, वो सब आपको चेक कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे में ये जो है कम है, तो आप लोग जो है उसको बढ़ा सकते हैं इस तरीके से क्लिक करके। तो आप लोग यहाँ पे इस तरीके से क्लिक करके जो है सबसे पहले अपने फ़ोन में साउंड को यहाँ पे चेक कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में साउंड सिस्टम जो है वो यहाँ पे फुल है, फिर भी आपको प्रॉब्लम आ रहा है, तब यहाँ पे आपको अपने फ़ोन को क्या करना है, एक बार जो है आप लोग स्विच ऑफ करके ऑन कर लीजिए। ओके, अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके ऑन कर लीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है दोस्तों, हो सकता है कि आप लोगों ने अपने फ़ोन को बहुत दिनों से अपडेट नहीं किया है, जिसकी वजह से आपको ये प्रॉब्लम आ रहा है। तो आप लोग जो है अपने फ़ोन को एक बार अपडेट भी कर लीजिएगा। तो आप लोग यहाँ पे अपडेट करेंगे अपने फ़ोन को, तो हो सकता है कि आप लोगों ने अपडेट नहीं किया हुआ है, जिसके कारण जो है ये प्रॉब्लम आ रही है। तो वो प्रॉब्लम भी यहाँ पे सॉल्व हो जाती है। ओके, तो ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। तो ये सारी सेटिंग्स आपको कर लेनी है। उसके बाद अगर आपको फिर भी प्रॉब्लम आता है तो आपको यहाँ पे सेटिंग को ओपन करना है। उसके बाद एडिशनल सेटिंग में आपको जाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको इस तरीके से दिखाई देगा, तो यहाँ पे आपको क्लियर स्पीकर करके ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पे क्लिक करिएगा और यहाँ पे आपको इसको इनेबल करना है। जैसे ही आप लोग यहाँ पे इसको इनेबल करेंगे ना, तो आपके फ़ोन में 30 सेकंड तक एक साउंड बजेगा, जिसको आपको जो है बजने देना है। तो 30 सेकंड बाद जैसे ही आपके फ़ोन में साउंड जब बंद हो जाएगा, तो आपके फ़ोन का जो स्पीकर है वो यहाँ पे सॉल्व हो जाएगी। बेसिकली जो साउंड बजता है वो आपके फ़ोन के स्पीकर को यहाँ पे चेक करता है कि कहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है। ओके, तो आप लोग यहाँ पे इस तरीके से सेटिंग कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा।